वेलकम बैक टू अनदर वीडियो गाइस। तो आज मेरे पास है ये दो फोन आईफोन एक्सेस जो लोगो पे अटका हुआ है और आईफोन एक्स जिसमें बैटरी प्रॉब्लम है। तो फटाफट इन दोनों फोन का सॉल्यूशन निकालते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। 100% बैटरी हेल्थ हो गया। गाइस अभी हमने जो फोन लिया था बैटरी रिप्लेसमेंट के लिए आईफोन एक्स, ये भाई का, तो ये भाई को हमने विद वारंटी के साथ बैटरी लगा के दे दिया है। और भाई आप कहाँ से हो? जुआपुरे से। ये भाई जुआपुरे से आए हमारे वहाँ। और आपको भी अगर वारंटी वाले कॉम्बो या बैटरी कुछ भी रिपेयरिंग करवाना हो तो आप हमारे शॉप पे आ सकते हैं। और ऐसे सस्ते में लगाने के लिए कहाँ पे आना पड़ेगा भाई? SMS मोबाइल शॉप पर। यूं करने का SMS मोबाइल शॉप पर।